न्यू ईयर की पार्टी करने वालों के लिए एक जरूरी सूचना। न्यू ईयर की पार्टी में कृपया दारू न पिएं, क्योंकि पीने के बाद अगर आप अपने आप को संभाल न पाए और कहीं पर भी सो गए तो आपको उठाने के लिए लोग आप पर ठंडा ठंडा पानी फेंक सकते हैं, जिससे तुम्हारी फट भी सकती है। नए साल से कुछ ज्यादा उम्मीद मत रखना मेरे भाई, क्योंकि इस साल से और नए साल में सिर्फ 22 और 23 का अंतर होगा।